बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यस मल्टी अमेजिंग वीडियोस में हम आपको कहते हैं खुशामदीद। यस उम्मीद है कि हमारी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। तो बस बड़ी मुद्दत के बाद आज हमीदुल्लाह गोट फार्म पे आए हैं और जितनी लेट हुई है उसका जो है सिला आज माशाल्लाह माल भी भाई के पास बहुत क्वांटिटी में मौजूद है। तो भाई से बात करते हैं। भाईजान अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वसीम भाई क्या हाल है? खैरियत है? दुआ अल्लाह पाक के एहसान सतार भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। हमारा तो देखे ना वीडियो बनानी है, लेकिन आपकी मेहरबानी की आपने इतना माल जमा किया है, नहीं तो माल आपके पास होता नहीं है। जी हाँ, बस सतार भाई ये बारिशों की वजह से कुछ वीडियोस नहीं बना पा रहे थे। 2-3 दिन से लगातार बारिश जी मुसलसल ये जो बारिश चल रही थी उसकी वजह से वीडियोस नहीं बना पा रहे थे। इस वजह से माल जमा हो गया। सही। तो आज कहाँ से रेट स्टार्ट हैं और कहाँ तक रेट हैं ये थोड़ा बताएं, और कोई ऑफर वगैरह हो तो वो भी बताएं, या बारिश की वजह से ऑफर खत्म हो गई हैं अभी? जी नहीं, ऑफर तो देते रहेंगे आपके चैनल को। अच्छा जी ऑफर आपके चैनल का इंशाल्लाह कभी ये बड़ी मोहब्बत आपकी, बड़ी मेहरबानी है। बाकी स्टार्ट करते हैं अभी अलग करके, अलग जोड़े का कोई अलग में। चले ठीक है, अलग कर लें। जी तो माशाल्लाह से माल चेक करें, इनमें से अलग अलग करके आपको दिखाते हैं। ये आप चेक करें माशाल्लाह से। आज गुलाबी, कामोरी, पटेरी, हर क्वालिटी हर ब्रीड का माल आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। आप चेक करें। जी वसीम भाई। जी सतार भाई, ये दोनों फीमेल हैं। जी उम्र क्या होगी? अगर बात करें तो एज में तकरीबन ये 3.5 से 4 माह के होंगे। 3.5 से 4 महीने। जी हाँ। तो प्राइस की बात करें तो क्या प्राइस होगी इसकी? प्राइस सर जी ये फुल एंड फाइनल 55,000 का जोड़ा, एकदम 27,500 की एक 55,000 का जोड़ा। जी हाँ। अगर अलग अलग कोई ले तो फिर रेट अलग होंगे? नहीं, रेट सेम होंगे। जी हाँ, चाहे जो भी उठाए। अच्छा जी हाँ। चलो जो 55,000 की जोड़ी, 27,500 की एक। अच्छा थोड़ा छोड़े। ऑफर ये है कि कराची के लिए कार्गो फ्री है। कराची के लिए कार्गो फ्री है। थोड़ा छोड़े इनको। और माशाल्लाह से दोस्त हमारे नाराज होते हैं, उनसे हम यही गुजारिश करेंगे और मोजरत भी करेंगे, यार आपके लिए हम ऑफर इस वजह से नहीं देते क्योंकि और जो हमारे सिंध के पाकिस्तान के सूबे हैं वहाँ की खरीदारी तकरीबन हमारे चैनल के थ्रू कम होती है। जी, और किराए भी अलग अलग होते हैं। कहीं गाड़ी मिल सकती है, कहीं नहीं भी मिल सकती है। अगर ऑफर आप दे दें और वो गाड़ी न मिले तो अब ये पट तो खुद ब खुद जो आ गई है, इसके साथ कोई नर है या अलग से? ये इसके साथ फीमेल है। ये गुल फेरोज भाई से जो जोड़ा लिया था ना, ये मादी है ना? जी हाँ। इसके साथ दूसरी भी फीमेल है। अच्छा वो दिखा दें। जी हाँ। तो ये गुल फेरोज के फार्म से आई है। ओरिजिनल कामोरी में। ये कौन सी जात में? ये लुंगी है। और ये लुंगी है। क्या है वो सोरठ है। अच्छा वैसे ये लुंगी में और ये सोरठ में नौकर वगैरह भी चेक करें। ओरिजिनल चीज की यही पहचान होती है। जी माशाल्लाह। कान और इनकी जो चेहरे की जो बनावट होती है वो ओरिजिनल की और उसकी फर्क होता है, बहुत में फर्क आता है। ओरिजिनल। इस जोड़ी के क्या रेट हैं और उम्र क्या है इनकी? इनकी भी एज तकरीबन सतार भाई यही 3.5 से 4 माह। 3.5-4 महीने। छोटी वाली तो 3.5 माह 3 माह की होगी, वो 4 माह की। वो 4 महीने की होगी। जी हाँ। अच्छा इनके सतार भाई 1,05,000 फाइनल। 1,05,000। जी हाँ। 55 और 40। सही, 55 और 40 सही। ये इसकी क्या जात बताई आपने? ये सोरठ और ये लुंगी। चलें ठीक है। जी वसीम भाई। जी सतार भाई, ये दोनों ओरिजिनल पटेरी में। एज भी तकरीबन 3.5 से 4 माह। 3.5 से 4 महीने। सही। और रेट इनका होगा जो फाइनल 65,000 होगा जोड़ी के। जी हाँ। तो ये माशाल्लाह से जोड़ी के 65,000। छोड़ दें इनको थोड़ा, कानों की लेंथ वगैरह इनकी चेक करें माशाल्लाह से। 65,000 की, सिर्फ 65,000 की जोड़ी माशाल्लाह से। ये चेक करें। जी वसीम भाई क्या उम्र है इनकी? जी सतार भाई, इनकी तकरीबन 5.5 से 6 माह की एज है इनकी। 5.5 से 6 महीने। दोनों की एज तकरीबन सेम होगी। मेल फीमेल है। आगे वाली जो है वो मेल है, पीछे वाला फीमेल नहीं, आगे वाली फीमेल है, पीछे वाला मेल है। सही। इनके सतार भाई फाइनल होंगे 75,000 को। 75,000 दोनों पे। ये अगर नर कोई अलग से ले तो मेल के अलग से क्या हो जाएंगे? मेल के 40 और फीमेल के 35। फीमेल के 35। जी हाँ। ठीक हो गया। जी वसीम भाई। जी सतार भाई, ये भी जो है बाय कास्ट कामोरी में। बकरा जो है सोरठ है। बकरा सोरठ है। जी हाँ। और जो फीमेल है वो है अर्डी। जी हाँ। उम्र क्या होगी इनकी?
उम्र इनकी तकरीबन 6 से 7 माह की होगी। 6 से 7 महीने, दोनों की उम्र सेम होगी। जी जी हाँ जी, क्या प्राइस रखी है आपने इनकी? इनके 70 भाई रखे हैं फुल एंड फाइनल 1 लाख रुपए। 1 लाख रुपए, दोनों के सेम प्राइस, या बकरा अलग से कोई लेगा तो? बकरा 65 का पड़ेगा और पठ जो है वो 35 की पड़ेगी। 65 का और पठ 35 की। जी जी हाँ चलें ठीक हो गया। तो भी उस बकरा ईद 2025 के लिए भी एक बकरा अवेलेबल है। वो वैसे वो जो पहले आपको बकरे दिखाएं वो जो है ना वो शौक के ब्रीडिंग के लिहाज से अच्छे हैं, बकरा ईद के लिहाज से जो है ना वो कम बनेंगे। इस जो 75 वाले जोड़े में जो बकरा है वो कुर्बानी वो के लिए बनेगा। भी, अच्छा, वो कुर्बानी के लिए भी बनेगा। सही। तो इसकी उम्र क्या है? इसकी उम्र भी तकरीबन 70 भाई 6 से 7 माह की होगी। तो इसके क्या मांग रहे हैं आप? इसके 70 भाई मांग रहे हैं फाइनल 38,000 रुपये। 38,000। थोड़ा छोड़ दें इसको। जैसे देखें गली झालर भी देखें इसकी माशाल्लाह से, वाइट नोज में आ रहा है। ये आप चेक करें। 38,000। जी जी हाँ ठीक हो गया भाई। तो ये अबलक में एक पठे, ये आप चेक करें। जी वासिम भाई, उम्र क्या होगी इसकी? इनकी 70 भाई एज होगी तकरीबन 3.5 माह 4 माह। 3.5-4 महीने। जी जी हाँ। तो इसके क्या मांग रहे हैं आप? इसके 70 भाई मांग रहे हैं फाइनल 28,000 रुपये। 28,000। जी जी हाँ सही हो गया। तो पीछे भी एक गुलाबी में बकरा है, ये जी जी हाँ ब्रीडिंग के लिए भी रख सकते हैं, तो ये बकरा ईद के लिए रख सकते हैं। जी जी हाँ बकरा ईद के लिए भी रख सकते हैं। उम्र क्या होगी इसकी तकरीबन? उम्र तकरीबन इसकी 7 माह होगी 70 भाई। 7 महीने। जी जी हाँ। सही। क्या प्राइस है इसकी? इसकी 70 भाई फाइनल होंगे 60,000 रुपये। 60,000। इसकी हकीकत भी मैं आपको बताऊं, वीडियो में ज्यादा लंबी बन जाएगी। चले। इसमें 60 में भी नुकसान है। ये तकरीबन 2.5-3 महीने पहले मैंने लिया था। अच्छा। ये बीमार हो गया, उसके बाद मैंने ना वीडियो बनाई ना किसी को दिया। दरअसल पहली वीडियो में बाद में एक वीडियो में आया था, आपने बताया था ये अभी देना नहीं है, देना नहीं है। सही। वो बाहर जो वीडियो बनाई थी। अभी सेट हो गया है। सही। तो अभी इसका रेट बता देते हैं। चलें इसको छोड़ दें थोड़ा। देखें माशाल्लाह से, जाने दे आगे जाने दे, भले दूर चला जाए ताकि उसका सही वजन पता चल सके। दूर जाएगा तो ये आप देखें। पहले जो वीडियो में आपको दिखाया उसमें खुर इसके कच्चे थे और बीमार भी हो गया था उसके बाद। सही। जी वसीम भाई, क्या उम्र है इसकी? 70 भाई ये अभी फ्रेश 2 दांत हुई है। 2 दांत हुई है फ्रेश। जी जी हाँ। और किरास भी है, मालिक का ये कहना किरास भी हुई है। अच्छा। जी जी हाँ। तो इसके क्या रखे आपने? इसके 70 भाई 42,000 रुपये। 42,000। जी जी हाँ। तो इस माशाल्लाह से सिर्फ 42,000 में आपको कामोरी 2 दांत की पट, आप चेक करें। ये माशाल्लाह से ये चेक करें, क्वालिटी चेक करें। तो ये एक गुलाबी फीमेल भी अवेलेबल है भाई के पास। जी भाईजान। जी 70 भाई ये 8 दांत हुई है अभी जी। और फाइनल प्राइस इसकी होगी 65,000 रुपये। क्या पोजीशन इसकी? ये क्रास वगैरह है या दूध है इसमें? हाँ मैंने 1.5 की क्रास है और दूध भी थोड़ा बहुत है इसमें। अच्छा, में नजर आ रहा है सही वीडियो में। ठीक हो गया। ये क्या प्राइस बताया आपने? 65,000 फाइनल। 65,000। जी जी हाँ। तो इस माशाल्लाह से चेक करें, 65,000 फाइनल। जी भाईजान। जी 70 भाई ये 2 दांत बकरा है अम्बलक प्रिंट में माशाल्लाह। ये कुर्बानी के लिए भी अगर कोई लेना चाहे 2025 में भी ये अच्छा हाइट बनाएगा। माशाल्लाह प्रिंट भी अच्छा है और अभी 2 दांत में। अभी 2 दांत में। ये थोड़ा गली चेक करें, माशाल्लाह से गली झालर भी है। जी भाई। 70 भाई 75,000 फाइनल। 75,000। जी जी हाँ। छोड़ दें थोड़ा इसको। चेक करें, उठान बकरे की चेक करें, लंबाई भी माशाल्लाह से अच्छी है इसकी और कलर प्रिंट भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा है इसका। ये चेक करें माशाल्लाह। तो इस माशाल्लाह से पटेरी में भाई दांत क्या है इसके? ये भी 70 भाई 2 दांत है। 2 दांत में। दांत भी दिखा दो, इतने हाइट में बकरे 2 दांत बता रहे हैं। जी जी हाँ। पता नहीं अभी ये भी वो 6 वाला 4 करके दिखा रहे हैं, पता नहीं क्या माशाल्लाह। ये भी वाजे करके दिखा रहे हैं। सही सही। तो वो जो पहले बकरे दिखाए हैं वो भी आपको दिखाते हैं, पहले इसके रेट पूछ लें। जी भाई, इसके क्या रेट है? इसके 70 भाई 65,000 रुपये। 65,000। जी जी हाँ। इसको थोड़ा घुमाए। वजन में बाजार ये उससे बड़ा है और खूबसूरत भी है। जी जी। लेकिन खून थोड़ा इसमें कम है। हाँ, ये थोड़ा कमजोर है। जी जी हाँ। सही माशाल्लाह। ये चेक करें, वो वाला भी लेकर आए, उसके भी दांत दिखा दें। वो पीछे खड़ा हुआ है तो उसके भी दांत दिखा देते हैं आपको। एक और भी पीछे कामोरी में जो है वो भी 2 दांत। वो भी 2 दांत में। जी जी हाँ। उनके भी दांत दिखा देंगे, अभी वीडियो में वो आएंगे। जी जी, दांत यहीं पे दिखा दें। बस ये देखें।
ये आप चेक करें। तो ये कामोरी में बकरे के दांत चेक करें, 2 दांत। ये आप चेक करें। और इसके साथ जो फीमेल है वो 4 दांत है। वो 4 दांत है। इसके भी दांत दिखा दें। अभी 4 दांत फ्रेश हो रही है, अभी दांत निकाले नहीं होंगे मेरे ख्याल में। दांत निकले नहीं है अभी इसके, थोड़े निकले हैं, थोड़े निकल रहे हैं अभी। तो ये दूसरी मर्तबा है, ये पहली मर्तबा बच्चे दे चुकी है। पहली दफा बच्चे दे चुकी है, अभी दूसरी बार इसी बकरे से क्रॉस, इसी से क्रॉस। वो वीडियो मेरे पास पड़ी है। अच्छा जी जी। तो कितने दिन हुए हैं इसको क्रॉस हुए? तकरीबन 7-8 दिन हो गए होंगे। 7-8 दिन हुए। जी जी हाँ। सही। तो इस जोड़ी के क्या मांग रहे हैं आप? इसके सत्तार भाई फुल एंड फाइनल जो होंगे 1,25,000 होंगे। 1,25,000। जी जी हाँ। सही। तो इनको छोड़ दें थोड़ा, तो माशाल्लाह से चेक करें, बकरी क्वालिटी भी देखें। कानों में, और बकरा जो है 22.5। बकरी के 24 जी हाँ, और बकरे के 22.5। माशाल्लाह से ये जोड़ी चेक करें। बकरा माशाल्लाह हाइटेड है लेकिन थोड़ा कमजोर है थोड़ा अभी माशाल्लाह। तो ये पाँव से थोड़ा घबरा रहा है, ये शायद बारिश की वजह से पाँव कच्चे हुए हैं इनके। कांटा लगा है इसको। ये सेट हो जाएगा। अच्छा अच्छा। और अब क्या बचा? बाकी एक गबन बकरी है तैयारी पे, चलें वो भी दिखा दें। जी हाँ। नहीं साड़ी तो जैसे ये बकरी चेक करें, माशाल्लाह से गबन तैयार है अभी। ये भाई दांतों में क्या है? ये दांतों में सतार भाई अभी फ्रेश 6 दांत हुई है। दांत भी तो माशाल्लाह से दांत भी चेक करवाते हैं आपको। ये चेक करें, 8वां दांत अभी ये देखें 8वां दांत इसका जो है ना, ये पतला दांत अभी खड़ा हुआ है। इस तरफ से भी ये खड़ा हुआ है पतला दांत, और 6 दांत में हो गई है। थोड़ा इसका हवाना भी चेक करवा लें। ये भी दूसरी सुई में है सतार भाई, ये चेक करें। ये माशाल्लाह से अभी ऑर्डर उतार रही है। ये 15-20 दिन निकालेगी। जी जी हाँ, 15-20 दिन निकालेगी। सही। क्या मांग रहे हैं आप इसके? इसके सतार भाई 75,000 फाइनल। 75,000। जी हाँ। तो माशाल्लाह से 75,000। और एक पठ बाकी रह रही है, वो पीछे खड़ी हुई है ना, वो उसको बना वो आप आ गई है, वो आ गई है ना, खुद ही आ गई है, तो उसको दिखा देते हैं। वाला कोई ऐसा बंदा हो जो शौक करे भाई, हम उसको बनाएंगे। जी हाँ, छोड़ दें। हमारा तो ये काम है, हम 1 महीना भी जानवर को छोड़ते हैं भाई, तब तक बन जाए। अभी थोड़ी कमजोर है, ये सौदे में आ गई है। ये खुद ही आ रही है ना, 2-3 मरतबा वीडियो में आ गई। अब दोस्त बोलेंगे यार ये क्यों नहीं दिखा रहे हैं आप। सतार भाई ये 8-10 दिन पहले मैंने चेक किया तो खीरी थी, अभी देखते हैं, हो सकता है दांत निकाले भी हो। नहीं अभी नहीं निकाले, अभी खीरी है। सही। तो इसके क्या मांग रहे हैं आप? इसके सतार भाई 45,000 माशाल्लाह से खीरी में हाइट अच्छी है इसकी। बिल्कुल। थोड़ा छोड़ दें इसको, छोड़ दें माशाल्लाह से। अभी थोड़ा कमजोर है, बाकी माशाल्लाह से बनने वाली है। ये भी हाइट वगैरह अच्छी है इसकी। क्या बताए पैसे इसके? बीमार वगैरह नहीं है, क्या गारंटी है। क्या पैसे क्या बताए? वो तो मुझे पता है, बीमार माल होता है आप दिखाते ही नहीं है। 45,000। तो माशाल्लाह से पैसों में भी बहुत ही मुनासिब है। जी वसीम भाई, अब नंबर भी बता दें अपना। जी सत्तार भाई, नंबर 0334111033। तो ये वीडियो बहुत लंबी होगी, इंशाल्लाह उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त घंटी के बटन को जरूर प्रेस करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए हम आपसे लेंगे इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान। खुदा हाफिज़।